हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। तो फिर से आ गया हूँ एक और बेहतरीन वीडियो लेकर। तो दोस्तों आज हम फिर से डेमो करने वाले हैं चायरोप्रैक्टिक बेड का, एक न्यू मॉडल में जो इस टाइप का आपको मिल जाता है। तो दोस्तों चायरोप्रैक्टिक बेड का वीडियो हमने पहले ही बनाया हुआ है, तो ये मॉडल अलग है और इसमें कुछ फंक्शन और चीज़ें अलग है, वो मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए इसका एक छोटा सा डेमो करते हैं कि कैसे आपको यूज़ करना है और कैसे इसके ड्रॉप को यूज़ करना है। तो दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम आपके लिए ऐसी बेहतरीन वीडियो लेकर आते रहते हैं। तो दोस्तों कुछ इस टाइप का मॉडल मिल जाता है आपको, जैसे आप देख पा रहे हैं इसमें आपको 5 फोल्ड मिल जाता है हेड को लगा करके, और आपको ड्रॉप मिलते हैं इसमें 4, जिसमें एक ड्रॉप आपको हेड में मिलता है और बाकी नीचे की तरफ होते हैं। तो मैं आपको बताऊंगा उसको कैसे यूज़ करना है। अगर ड्रॉप को आपको टाइट या लूज़ करना है तो उसको कैसे करेंगे वो भी बताऊंगा। तो दोस्तों सबसे पहला फोल्ड आपको मिलता है नीचे की तरफ, जो आप देख पा रहे हैं। इसकी आप हाइट को और लेंथ को दोनों को आगे पीछे कर सकते हैं आप अपने अकॉर्डिंग, जितना भी आपको चाहिए। अगर कोई पेशेंट की हाइट लंबी है तो इसको आप हाइट बढ़ा भी सकते हैं कुछ इस तरीके से। तो अगर आपको हाइट बढ़ानी है कुछ इस तरीके से बढ़ा करके आपको नॉब टाइट कर देने, यहाँ से आपको नॉब मिल जाते हैं। तो ये आपकी लेंथ जो है बेड की वो बढ़ चुकी है। अगर इसी पोजीशन पे आपको हाइट ऊपर नीचे करनी है तो वो भी आप कर सकते हैं। आपको एक नॉब लूज़ करना है और ऊपर की तरफ करना है। अगर आपके किसी पेशेंट को लेग को ऊपर नीचे करना है तो कुछ इस तरीके से आप कर सकते हैं। दोस्तों दूसरा फोल्ड आपको मिल जाता है बड़ा, जो आपके बैक में काम आएगा। तो इसका ड्रॉप हमें कुछ इस तरीके से यूज़ करना है, अप और ये डाउन, कुछ इस तरीके से। तो दोस्तों आप ड्रॉप देख पा रहे हैं, जैसे अगर ड्रॉप को आपको लग रहा है इसका ड्रॉप टाइट काम कर रहा है तो इसको आप लूज कर सकते हैं, या लूज काम कर रहा है तो और टाइट भी काम कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप दोस्तों यहाँ पे आपको नोब दिया हुआ है, जैसे हर ड्रॉप के नीचे आपको नोब दिया हुआ है दोनों तरफ। आप दोनों तरफ से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो कभी भी अगर आपको ड्रॉप को टाइट करना है तो उठा करके करना है। ड्रॉप को उठाया हमने, अगर हमें आप टाइट या लूज करना है तो ड्रॉप को उठा करके करना है कुछ इस तरीके से। या हमने टाइट कर दिया, अगर हमें लूज करना है तो हम लूज करेंगे, जैसे ये लूज हो गया। अगर हमें बिल्कुल, मैं आपको लूज करके दिखाता हूँ, ड्रॉप उठाना है, अब हमें लूज या टाइट करना है तो इससे करेंगे हम नोब से। देखिए आप, ये एकदम लूज हो चुका है ड्रॉप। अगर मैं थोड़ा सा और लूज कर दूं तो ये ड्रॉप सेट नहीं होगा, अपने आप गिर जाएगा नीचे की तरफ। ये देखिए कुछ इस तरीके, इसमें बिल्कुल भी फोर्स नहीं लग रहा। तो कुछ इस तरीके से आपको करना है। अगर आपको ड्रॉप टाइट करना है तो हमने उठाया, अब इसको हम टाइट करेंगे। अब हम ड्रॉप दबाएंगे तो ये टाइट हो गया कुछ इस तरीके से। तो अब इसको हम अब हम चेस्ट वाले पोर्शन को उठाएंगे। तो दोस्तों इसमें भी आपको कुछ नहीं करना है, वैसे ही जैसे और ड्रॉप को सेट किया हमने वैसे इसको भी सेट करना है। ये टाइट है तो इसको लूज करेंगे, ड्रॉप उठाएंगे, ड्रॉप उठाएंगे और इसको टाइट करेंगे। ये लूज हो गया है, थोड़ा सा हम टाइट कर लेंगे ड्रॉप उठा के। अब हम चेस्ट वाला देखेंगे। तो दोस्तों ड्रॉप में कुछ भी नहीं है, आपको अपने अकॉर्डिंग जहाँ का भी ड्रॉप यूज़ करना है तो कुछ इस तरीके से आपको यूज़ करना है। और दूसरी बात, आपको उस ड्रॉप को टाइट या लूज़ करना है तो वो भी मैंने आपको बता दिया। तो वीडियो आप पूरी देखेंगे तो आपको बेड की पूरी सेटिंग समझ में आ जाएगी। और सर दोस्तों सबसे पहली बात कि इसके अंदर आपको ये मैनुअल बेड मिलता है, इसमें आपको मोटर नहीं मिलता।
इसकी हाइट को आप ऊपर नीचे नहीं कर सकते हैं। तो आपने मेरी दूसरी वीडियो देखी होगी, उसमें आप हाइट को ऊपर नीचे कर सकते हैं क्योंकि उसमें मोटर लगी होती है, वो इलेक्ट्रिकल होता है या मैनुअल है। से हैवी में है और फिक्स में है, बस इसकी हाइट को आप ऊपर नीचे नहीं कर सकते हैं। तो दोस्तों अब हम हेड के ड्रॉप को चेक करेंगे। तो दोस्तों हेड के हाइट को हम कुछ इस तरीके से करेंगे, ब्रेक को हम दबाएंगे और ऊपर करेंगे और छोड़ देंगे, तो ये अब यहीं पे फिक्स हो गया। अब ये हाइट ऊपर नीचे नहीं होगा। अगर हमें ब्रेक को दबा करके हाइट को नीचे करना है, हम ब्रेक दबाएंगे और नीचे की तरफ करेंगे और फिर छोड़ देंगे, ये आपकी हाइट नीचे आ गई और फिक्स हो गई। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से यूज़ करना है आपको। अगर इसके एंगल को आपको चेंज करना है तो इसके आप दूसरे ब्रेक को दबाएंगे और आप ऊपर नीचे इसको कर सकते हैं। कुछ इस तरीके से हमने छोड़ दिया, ये एंगल फिक्स हो गया। अगर आप किसी पेशेंट को उसका सर नीचे करना चाह रहे हैं या ऊपर करना चाह रहे हैं, आप अपने हिसाब से इसको कहीं भी रोक सकते हैं। और ऊपर करना चाहते हैं और ऊपर हो जाएगा ये कुछ इस तरीके से। तो दोस्तों आप ड्रॉप कैसे यूज़ करना है हेड के, इसको हम बताते हैं। ड्रॉप को आपको अप करना है कुछ इस तरीके से और ये डाउन, ये अप और ये डाउन। तो इसके भी ड्रॉप को आप अगर लूज़ या टाइट करना चाहते हैं, यहाँ पे आपको नोब दिया हुआ है फ्रंट पे, इसको आप कुछ इस तरीके से कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था एक ड्रॉप हेड का, और हाइट ऊपर नीचे कैसे करेंगे, एंगल कैसे चेंज करेंगे। मैं फिर एक बार आपको बता देता हूँ कि यहाँ पे आपको हैंडल दिया हुआ है, इसको हम दबाएंगे और ये ऊपर की तरफ आने लगेगा आपका कुछ इस तरीके से। इसको हमें नीचे करना है, फिर से हम ब्रेक दबाएंगे और दोनों हैंडलों को पकड़ के नीचे की तरफ जाएंगे और छोड़ देंगे ब्रेक को, ये यहीं रुक जाएगा। अब इसके एंगल को हमें चेंज करना है, तो हम ये राइट वाला दबाएंगे ब्रेक को और ये ऊपर नीचे कुछ इस तरीके से करेंगे और नीचे जा सकता है कुछ इस तरीके से। फिर इसको हम सीधा कर देंगे। हमें ड्रॉप यूज़ करना है तो ड्रॉप हम इस तरीके से यूज़ करेंगे और उसके ड्रॉप को टाइट और लूज वहाँ से कर सकते हैं। तो इसको हम ड्रॉप को दबाएंगे और उठाएंगे। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आपको इस बेड को यूज़ करना है। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आपको बेड यूज़ करना है। फिर भी आपको कोई दिक्कत आ रही है, कोई परेशानी आ रही है, कोई प्रॉब्लम आ रही है बेड में, तो आप मुझे कॉल कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो कंप्लीट होता है। थैंक यू।